एक ऐसी भी रहस्यमय सुरंग जो पूरी ट्रेन निगल गई। यह घटना 1911 में इटली की है, जब जेनेटी नाम की ट्रेन रोम स्टेशन से कुल 108 लोग लेकर अपनी पहली यात्रा पर निकलती है। रास्ते में एक सुरंग पड़ता था जिससे होकर ट्रेन गुजरनी थी। जब ट्रेन सुरंग में प्रवेश करती है तो अचानक पूरी ट्रेन रहस्यमय तरीके से गायब हो जाती है। उसके कुछ घंटे बाद जब जांच एजेंसी सुरंग में घुसती है तो उसे कोई ट्रेन नहीं मिलती है, लेकिन 2 यात्री घायल अवस्था में पड़े थे। एक ने तो कुछ भी बताने से इनकार कर दिया, लेकिन दूसरे ने बताया अचानक पूरी ट्रेन सुरंग में गायब हो गई। आखिर इतनी बड़ी ट्रेन सुरंग में रहस्यमय तरीके से कैसे गायब हो गई, ये आज तक एक मिस्ट्री बना हुआ है। कुछ लोगों का मानना है ट्रेन टाइम ट्रेवल करके दूसरी दुनिया में चली गई। इस घटना के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताना।